Hello everyone. So thank you for clicking on the video. It's going to be a long video full of a lot of information. So I'm going to start on a very serious and a very fun note. One thing, जो भी चीज तुम सुन रहे हो, please note them down. Make sure that तुम सारी चीजें याद रख रहे हो. I really hope that you get to learn a lot out of this video. मुझे पता है तुम बहुत कुछ सीखने वाले हो. And before that, I have a teeny tiny small announcement for you guys. Crackery Test and I proudly want to announce that हमने अपने first year में 22 students को JBMS in Sydney पहुंचाया है and I really hope that I can keep taking the number ahead and ahead and ahead and how do we plan to do it? For that you have to know what Crackery Test is and how do we differ from everyone. We basically are different than everybody else because we make sure that सबको अलग से attention मिलता है, सबकी strategy, सबका preparation, सब कुछ अलग अलग तरीके से जाना चाहिए. So no student is treated in the same way, सबको अलग अलग से treatment मिलता है. Everybody has every right to get whatever they need उनके preparation के हिसाब से. कोई भी लेक्चर हमारा 500, 300, 450 स्टूडेंट्स जितना नहीं होता. वी मेक श्योर दैट द लेक्चर्स आर अबाउट 40 to 50 स्टूडेंट्स एवरी टाइम. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट द वन फीडबैक दैट वी हैव ऑलवेज गॉटन इज दैट वी ऑलवेज प्रोवाइड मोर वैल्यू देन वी फीस वी चार्ज फॉर. वी कीप इंक्रीजिंग लेक्चर्स, वी कीप एडिंग थिंग्स टू द कोर्स. एंड द वन थिंग दैट आई गारंटी, द थ्री थिंग्स दैट आई गारंटी आर डिटेल इवैल्यूएशंस. आई मेक श्योर दैट यू गेट अ डिटेल इवैल्यूएशन कि तुम कहाँ गलत, कहाँ सही, कहाँ पे तुम कैसे सुधार सकते हो, सब कुछ. जो भी तुम्हें प्रॉब्लम है, आई गिव यू डूएबल सॉल्यूशंस. एंड फाइनली, इफ यू नीड एनी सपोर्ट, देन आई एम गोना सपोर्ट यू ईच एंड एवरी स्टेप अलोंग द वे. एंड आई नो थोड़ा टाइम ले लिया स्टार्ट का, एक मिनट. सो दैट इज वाई समथिंग टू सरप्राइज यू. यू कैन यूज द कूपन कोड दैट इज CRACKCET22 एंड यूल डायरेक्टली गेट 1000 rupees ऑफ ऑन ईच एंड एवरी कोर्स दैट इज ऑन आवर वेबसाइट. टॉप थ्री पैकेजेस, यू कैन डायरेक्टली गेट 1000 rupees ऑफ ऑन देम. यू कैन जस्ट विजिट आवर वेबसाइट एंड अवेल दिस ऑफर. तो चलो, विदाउट टेकिंग योर टाइम, जस्ट लुक एट द सेशन. आई होप यू गाइज एंजॉय इट. Learn a lot. So guys, hello. We have three of my fellow JB mates. That is Fahad Nizam, Siddhant Nair, who are my two batchmates. And we have Shivam Nikhare, who's a junior of us. Siddhant, Fahad and Shivam, all three of them have cracked the CMAT and right now are at JBIMS. Where Fahad was the All India Rank 2. Shivam is a person who is actually teaching CMAT and he's at JBIMS right now. And Siddhant was the GK rank 1. Shivam has scored an All India rank of 11 and in CET also he scored an All India rank 23. Am I right, Shivam? Yeah. So he can honestly suggest you on both things. And so I just hope that you guys can get the most out of today's lecture. Sorry, there's just a lot of noise. Yeah. So yeah, I just hope that you guys can get the most out of it. I'll leave the stage entirely to the three of you. Jisko chalu karna hai, you can start. The major questions that I want you guys to answer is, ke, first of all, what was your, the way that you prepared? Tumne kya ka material use kiya tha? What were the things that you specifically think that the student should do? And second thing is that tumne CMAT ke time kya strategy use kiya tha? Because the exam is long, questions relatively kam hote. I assume that all three of you had also taken the CET? नहीं, मैंने नहीं दिया था, मेरा हो गया था उस टाइम पे. हाँ, तो सीईटी मतलब मैंने फॉर्म भरा था बट अपीयर नहीं किया था सीईटी. सेम स्टोरी. ओके, तो कुल तो या आई विल पुट माय सेल्फ देयर टू. सो वी विल जस्ट से कि तुम लोगों ने सीमैट के लिए कैसे प्रिपेयर किया था, सीमैट में तुम्हारा स्ट्रेटजी क्या था एंड अलग अलग सेक्शनली तुमने कैसे प्रिपेयर किया था, इफ देयर वाज एनी सेक्शनल स्ट्रेटजी और सेशनल प्रिपरेशन दैट यू हैड डन. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, इफ देयर इज एनीथिंग मोर दैट यू गाइस वांट, यू कैन प्लीज से इट. Okay, so I'm open to any one of you starting. Who wants to go first? Okay, shall I go ahead, Siddhant and Shiva? Yeah. So I think the CMAT ka sabse the major I would say the differentiating factor of CMAT is its CK portion. All right. So if you talk about the other three section, the quant, LRDI, and the English portion, so it was very straightforward. I mean, any MBA exam you are following, you're preparing for, be it CAT or be it other non-CAT exam like IFT or NMAT, or let's say CET for that matter. CET is a very, very good exam. Like if you are preparing for CET, it's a speed-based test and then you will be done with wo jo teen jo section hote hain, jo almost har exam mein common hota hai. Theek hai, toh wo, see, for CMAT specific, I would suggest ki GK is going to be the deciding factor jo sab jante hain. तो जीके के लिए आई स्टार्टेड जीके, आई हैड नो लाइक गवर्नमेंट बैकग्राउंड. इट्स नॉट दैट आई वाज सम गवर्नमेंट समवन हु हैड बीन गिविंग गवर्नमेंट एग्जाम्स.
And it has been said that CMAT is a very much inclined towards the government, you can say, you know, government taking exams and so on and so forth. So people say, and yes, it's right that people do have an edge who have been taking these kind of exams, like the UPSC or SSC CGL or IBPSPO kind of exams. So mera aisa koi background nahi tha. So I knew that GK is going to, but I took one mock and I realized that jo jo three jo sections hote hain, I was doing very, very well. और मैं सही बताऊं ऑनेस्टली बोलूं एज कंपेयर टू ऑल द मेजर एग्जाम्स इफ आई टॉक अबाउट दोस थ्री सेक्शन क्वांट एलआरडीआई एंड इंग्लिश पोर्शन आई थिंक सीमैट का सबसे इजीएस्ट होता है मैं सही बताऊं तुमको एंड इट्स वेरी मच इजी टू उस टाइम पे 400 का पेपर होता था आई डोंट नो अभी कितने का है तो 300 मतलब 300 में से 290 तो आराम से तुम्हारा हिट हो जाएगा if you have done very well in other B school preparation exam preparation तो वो तो तुम्हारा प्रेप हो जाएगा मेक और ब्रेक सेक्शन तुम्हारा जीके ही रहता है फॉर दैट आई टुक पियर्सन गाइड एक होती है यूपीएससी की प्रीलिम्स की जो बुक होती है वो हर साल डिफरेंट होती है एंड आई वेंट थ्रू इट नॉट बाय हार्टेड इट आई जस्ट वेंट थ्रू इट उसमें जो भी हाईलाइटेड पोर्शन होते हैं जो बोल्ड पोर्शन होते हैं जैसे जिगर बोला ऊपर ऊपर से आता है एंड यू हैव टू कीप दिस इन माइंड येट यू डोंट हैव टू बी गोइंग टू द डेप्थ ऑफ ईच एंड एवरी टॉपिक इतना टाइम नहीं है और सीमेट इतना खोद के पूछता भी नहीं है समझ रहे हो तो पियर्सन की गाइड ली थी उसमें जो हाईलाइटेड स्टफ होते हैं वही बस गो थ्रू करके गया था दो तीन बार गो थ्रू कर देना इट वोंट टेक अ लॉट ऑफ टाइम और हाँ जैसे अभी एक नया सेक्शन ऐड हुआ है एंटरप्रेन्योरशिप आई थिंक सो लास्ट ईयर भी था जहां तक मुझे पता है तो उसमें कुछ ऐसा नहीं है इफ यू आर थोरिंग प्रिपेयरिंग फॉर द अदर जीके पोर्शन तो अब दे नो मैटर हाउ डिफरेंट द मोड ईच एंड एवरी क्वेश्चन अगर आपका जीके क्वेश्चन है तो जीके में कुछ भी आ जाए आप वो कर लोगे ऐसा नहीं कि बहुत अलग से करना पड़ेगा एंटरप्रेन्योरशिप वगैरह के लिए वो सब जीके में कवर्ड होता ही होता है स्टैटिक एंड डायनेमिक में ठीक है तो यही मेरा था थ्री मंथ्स पहले मैंने उठाया था ये सब पियर्सन गाइड्स वगैरह और बस वही उसी पे फोकस किया था एंड ओवरऑल आई टुक ओनली टू सीमेट मॉक्स एक बहुत पहले छह महीना पहले चालू किया था जब मुझे देखना था कैसे सीमेट प्रेप करना और एक एग्जाम से पहले किया था So more or less I knew कि ये बस जीके का पोर्शन है जो तुमको कवर करना है और मैं बस वही कर रहा था ठीक है एंड रिगार्डिंग हाउ आई वेंट अबाउट ऑन द डी डे हाउ आई काइंड ऑफ अटेम्प्टेड द पेपर तो मेरा वही रहता था फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वार्निंग फ्रॉम माई साइड इट्स माई ओपिनियन कि जीके का जो पोर्शन है ना डोंट ब्लास्ट थ्रू इट डोंट इवन वॉच इट मतलब उसको देखना ही नहीं है बिकॉज इट वॉन्ट टेक यू 5 minutes टू अंडरस्टैंड कि आपका जीके पोर्शन कैसा होने वाला है और अगर आपने यूज थ्रू अप जीके अगर आपका एक या दो क्वेश्चन आ रहा है ना यू आर जोपर्टाइजिंग योर चांसेस ऑफ गेटिंग इनटू से टॉप रैंक्स आई एम टॉकिंग अबाउट टॉप 15 टॉप 16 रैंक्स यहाँ पे जो आपको जेबी में आने के लिए जरूरत पड़ती है तो आपको डीमोलराइज कर सकती है वो तो आई वुड सजेस्ट जीके को छोड़ के आपका जो भी थ्री सेक्शंस रहता है उसमें जो भी स्ट्रेंथ है फॉर एग्जाम्पल माई स्ट्रेंथ वॉज क्वांट फिर एलआरडीआई फॉर इंग्लिश वंस यू आर डन विद दिस देन गो फॉर द जीके पोर्शन मेरा ये था इस तरीके से मेरा वो रहता था एंड सीमैट इज अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड एग्जाम इट्स लाइक अ टेस्ट मैच सो इट्स नॉट अ स्पीड बेस्ड एग्जाम एज वेल सो इफ यू आर थॉरली प्रिपेयरिंग फॉर अदर बी स्कूल एग्जाम्स तो सीमैट का पेपर आई गेस मेरा 40-50 मिनट्स पहले कंप्लीट हो गया था आराम से तो ये आप लोग का भी होना चाहिए मतलब ये कि एक घंटा पहले तक पेपर तो ऑलमोस्ट आपको फिनिश हो जाना चाहिए एंड द रेस्ट वन आवर यू हैव टू गो थ्रू द एंटायर पेपर अगेन चेक कि एक भी सिली मिस्टेक नहीं होना चाहिए बिकॉज One silly mistake can cost you a seat in JBIMS. मतलब JBIMS मतलब बहुत ही, I mean there has to be no margin of error. मतलब होना ही नहीं चाहिए silly mistake. तो one hour it does. It's not that कि आपका एक घंटा पहले हो गया तो आप बैठे हुए हो exam hall में. आपको पूरा go through करो. एक भी mistake नहीं होना चाहिए. क्योंकि ऐसे भी लोग हैं कि एक-एक question पे somebody landed in Simsri and someone landed in JBIMS. और उसका बहुत huge difference होता है. So this is what my take is on the CMAT paper. थैंक्स फहद आई थिंक फहद ने काफी काफी अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिवली ही हैज कवर्ड ऑल द पॉइंट्स दैट आई हैड इन माय माइंड बट स्टिल कुछ चीजें हैं दैट आईड लाइक टू कवर आई थिंक सीमैट एज एन एग्जाम जब तुम अप्रोच कर रहे हो तो येस ऑफकोर्स वॉट फहद सेड इट्स नॉट अ स्पीड गेम नहीं है तुम्हें आराम से पेपर सॉल्व करने का टाइम मिलेगा यू विल हैव अ लॉट ऑफ टाइम इन एट योर डिस्पर्सल सो use that to your advantage apni strength se hi start karna aapki strength kuch bhi ho sakti hai fahad aur meri agar quant hai so we started off with quants agar aapki lrdi hai start off your paper with lrdi switch to english quants and last mein go for gk agar aapka gk is your strength
देन स्टार्ट विद जीके. वो एक बैरियर मत रखना कि मुझे जो है जीके 5 मिनट में 10 मिनट में खत्म करना है. ऐसा कुछ नहीं है, कोई स्पीड गेम नहीं है, तुम टाइम लगाओ. ठीक है, अब जीके का what most of you guys have heard is that GK does not have a syllabus. It's difficult to cover GK in n number of days. So I'll give you a different perspective with this regard. मेरे हिसाब से GK का syllabus है, but it's just very difficult for you to cover the entire syllabus with the limited amount of time you have. ठीक है, so you have to utilize that time very wise, बहुत ही ज़्यादा wisely. And I have, you know, talked to a lot of aspirants. I've myself, you know, experienced these kind of things. कि लोग जो है mistakes करते हैं, और ये mistakes आप लोग भी कर रहे होंगे अभी, तो इसलिए it's better कि आप लोग उस चीज को सुधार लो. तो पहली mistake जो which I see is, you know, इस time पे people pick up newspapers and start reading them, newspapers and business magazine. I'm sorry if you have say 30 days or 50 days to appear for your exam and you are picking up newspaper, it's not going to do wonders for you. Newspaper mein bahut sari cheeze covered hoti hain jo shayad exam ke point of view se relevant nahi hoti hai. So you'll be whiling away a lot of time in that. So isliye this is not the time for you to pick up newspapers and business magazines. Ha, agar aap जैसे मेरे को न्यूज़पेपर पढ़ने का शौक है काफी टाइम से, सो अगर आप लोग न्यूज़पेपर्स पढ़ रहे हो 2-3 साल 4 साल 5 साल, इफ इट्स अ हैबिट, जैसे आप नॉवेल्स पढ़ रहे हो, ठीक है, तो देन इट विल समहाउ यू नो हेल्प यू ड्यूरिंग द एग्जाम्स. बट 30 दिन पहले या 40 डेज पहले यू डोंट हैव टू पिक अप न्यूज़पेपर्स. देन सेकेंडली, पीपल स्टार्ट मगिंग अप थिंग्स. वो करेंसी का होता है या कोई भी इंफॉर्मेशन सोर्स वो देखते हैं, दे स्टार्ट मगिंग इट अप. आई एम सॉरी, आप लोग अपना स्कोप लिमिट कर रहे हो टू द अमाउंट ऑफ कंटेंट दैट यू कैन कवर इन द टाइम दैट यू हैव. आपके पास अगर 30 डेज है, यू हैव टू एंश्योर कि आप क्वांटिटी को टारगेट कर रहे हो, क्वालिटी को नहीं कर रहे हो, बिकॉज बाकी सेक्शंस के लिए क्वालिटी इज रेलेवेंट. अगर आप क्वांट्स कर रहे हो तो वहां पे आपको क्वालिटी क्वेश्चंस करने, एलआरडीआई कर रहे हो आप क्वालिटी देख रहे हो, यहाँ पे आपको आप जितना पढ़ सकते हो आपको उतना पढ़ना है. सो दैट इज अनदर मिस्टेक दैट आई हैव सीन पीपल डूइंग. देन थर्डली, एकदम से जोश चढ़ता है, पीपल स्टार्ट यू नो रेफरिंग टू मल्टीपल रिसोर्सेस. डोंट डू दैट. लोग तुम्हें 400-500 बुक्स के नाम बताएंगे अलग अलग, ठीक है, देर आर एन नंबर ऑफ बुक्स दैट एग्जिस्ट इन द मार्केट, बट आई एम सॉरी, यू कैन नॉट रीड एवरीथिंग. पीपल बाय टेन्स एंड ट्वेंटीज ऑफ बुक्स एंड दे ट्राई टू मग इट अप एट द वेरी लास्ट मोमेंट, दैट्स नॉट गोइंग टू हेल्प. पिक अप अ सिंगल बुक, कोई जो भी यू नो तुम्हें लगता है कि येस दिस इज अ बुक दैट आई कैन कवर इन एक्स नंबर ऑफ डेज, पिक अप दैट बुक, रीड इट थरली, रीड इट, डोंट मेमोराइज इट, रीड इट थरली. वो भी यू नो दैट वुड सफाइस द पर्पस फॉर यू, रादर देन गोइंग फॉर 5-6 बुक्स एट अ टाइम. देन ऑफ कोर्स यू नो प्रिपरेशन के टाइम पे यू हैव टू मैनेज अ लॉट ऑफ थिंग्स. ऑफ कोर्स यू डोंट जस्ट हैव टू कॉन्सेंट्रेट ऑन जीके ओनली. आई एम प्रीटी श्योर पीपल हेयर आर अपियरिंग फॉर अदर एग्जाम्स एज वेल, लाइक सीईटी, कुछ लोग IIFT देंगे, जैट देंगे, कैट देंगे, बहुत सारे एग्जाम्स है. सो उस केस में आप लोग पूरा पूरा दिन बैठ के जीके नहीं पढ़ सकते हो. इट्स अ मंडेन टास्क, लेट मी टेल यू. सो अपने लिए आवर्स फिक्स करो दैट ओके, आई एम गोइंग टू गिव 2 आवर्स टू जीके, आई एम गोइंग टू गिव 3 आवर्स टू जीके, व्हाटएवर यू डीम फिट अकॉर्डिंग टू योर कैलिबर, वो आप लोग करो, ठीक है. और उस टाइम पे आप लोग रिलीजियसली जीके पे फोकस करो, ठीक है. देन अगर मैं कहूंगा कि मैंने कैसे जीके प्रिपेयर करा था, सो ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैंने कभी सीमैट के लिए जीके नहीं प्रिपेयर करा था, ठीक है. मैंने टिस के लिए जीके प्रिपेयर करा था. आई वांटेड टू बी एट टिस, तो मेरे दिमाग में वो टारगेट था. अब उसके लिए मुझे पता था कि यार ठीक है, मैं न्यूज़पेपर काफी टाइम से पढ़ रहा हूँ, बट सर्टनली ऐसी काफी सारी चीजें जो मुझे अभी याद नहीं है, ठीक है. तो उसके लिए व्हाट यू कैन डू इज देयर आर मल्टीपल यूट्यूब चैनल्स. आप लोग यू गाइस आर वाइज इनफ
आप YouTube ब्राउज करो, आपको बहुत सारे IAS प्रिपरेशन, SSC प्रिपरेशन के चैनल दिखेंगे जो आपको मंथली GK का जो है आपको स्निपेट्स वगैरह सब देते हैं, ठीक है। आपको बस वो वीडियो ऑन करना है और आपको रिलीजियसली वो सुनना है। इट्स 30-40 मिनट्स वीडियो और वो मंथली का वीडियो होता है, ठीक है। आपको कुछ रीड करने का भी, यू डोंट हैव टू स्ट्रेस योर आईज या कुछ, बस आपको वो नॉर्मली आप अपना कुछ भी कैजुअल वर्क कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, यू हैव 30-40 मिनट्स टू स्पेयर, आप ये अपने ईयरफोन्स लगाओ एंड लिसन टू दैट, दैट विल रियली हेल्प यू। क्योंकि बाय द एंड ऑफ द डे व्हाइल यू आर सिटिंग फॉर द एग्जाम, आपको नहीं चाहिए कि आपको एग्जैक्ट आंसर बताओ, यू नो, वंस यू रीड द क्वेश्चन, यू रीड द फोर ऑप्शंस दैट यू हैव, आपको आइडिया लग जाएगा कि नहीं यार ये तो नहीं होएगा, वो आइडिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। एंड दैट इज ऑल यू वॉन्ट टू डू अ गुड जॉब इन इन GK, ठीक है। देन अनदर थिंग, अब ये टाइम है जहां पे आप लोग रिसोर्सेस पे कम ध्यान दो और क्विजेस पे ज्यादा ध्यान दो। देर आर मल्टीपल वेबसाइट्स, मैंने जो पर्सनली करी थी, जहां से मैंने क्विजेस वगैरह दिए थे GK के, वह GK टुडे, GK दुनिया, देन आई रेड आर्टिकल्स फ्रॉम जागरण जोश, ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट्स हैं और यहाँ पे आपको GK के क्विजेस मिलेंगे। आपको अगर करना है SSC की बुक वगैरह, कोई भी एक सिंगल बुक आप उठा के वो भी कर सकते हो, बट मोर और लेस ये जो मैं वेबसाइट्स आपको बता रहा हूँ, दे वुड कवर ऑल दैट विच इज देयर इन दीज बुक्स, ठीक है। तो आप ये, आप लोग ये करो। बाकी स्टैटिक GK और करंट अफेयर्स दोनों ही इम्पोर्टेंट है। आई हैव सीन पीपल एंड यू नो पीपल हैव कम टू मी एंड आस्क्ड मी कि सर अगर हम सिर्फ स्टैटिक कर ले तो क्या GK निकल जाएगा, अगर हम सिर्फ जनरल नॉलेज कर ले तो क्या वो एक बेसिक कट ऑफ निकल जाएगा। आई एम सॉरी, दैट इज नॉट द फिलोसफी दैट यू हैव टू फॉलो, बिकॉज इफ यू आर टारगेटिंग JBIMS देन तुम्हें GK में भी अच्छा स्कोर करना है एंड यू हैव टू बी पार एक्सेलेंट टू बी एट JBIMS, लेट मी बी वेरी क्लियर। सो इन दैट केस एक डिसेंट स्कोर से 30-40-50 मार्क्स, हाँ अगर तुम लोग 300 स्कोर कर रहे हो बाकी तीन सेक्शंस में, देन इट्स वेल एंड गुड फॉर यू। बट अगर तुम्हें लगता है कि नहीं क्या पता D-Day पे मुझसे जो है वो पुल ऑफ ना हो पाए, जैसे मेरे से क्वांट, मैं मेरा क्वांट्स बहुत अच्छा रहा है, ठीक है, मेरे बाकी एग्जाम्स में भी मतलब अच्छी परसेंटाइल आई है क्वांट में, बट CMAT में मेरा क्वांट में ही अच्छी परसेंटाइल नहीं आया। आई हैड आई थिंक 96-97% आई डोंट रिमेम्बर, बट उस दिन नहीं जमा मेरा, बिकॉज दो तीन क्वेश्चंस थे जो मेरे से नहीं निकले उस टाइम पे, ठीक है, एंड पीपल वर स्कोरिंग 100, तो वो उस पॉइंट ऑफ टाइम में, यू नो, वो 3 आवर्स के पेपर में ऐसा हो सकता है कि तुमसे क्वेश्चंस ना क्रैक हो, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो कितना ही तुम्हारा स्ट्रॉन्ग जोन है। सो इसलिए हमेशा एक बैलेंस मेंटेन करके रखो और एक बैलेंस स्कोर टारगेट करो, ऐसा मत करो कि 100-100-100-30 Okay, I'm getting into JB. हाँ, वो D-Day पे होता है तो it's fine. But अभी जब तुम mocks दे रहे हो, you have to concentrate कि हाँ भाई, अगर if JB का cut off is 320 या 330, whatever the score is, I have to score 85 in all the four sections. उसके ऊपर जा रहा है, it's well and good. उसके नीचे नहीं जाना चाहिए. Understanding? So that is my suggestion and my piece of advice to all of you. बाकी Shivan can carry on from here. Yeah, sure. So first of all, guys, good evening to each and everyone. And my seniors have covered most of the part. Like Siddhant has revealed many things that are blunt in nature, but trust me, guys, that is really true. And there are people sitting around the world, what I would say that in India, that are targeting only JBIMS, and they are really ruthless in nature. Just a second. Yeah. So you have to be among them also. So first of all, what I will say that I will start from maths, logical, then I will move to logical reasoning, then English, and then at last GK. So starting from maths, I am quite sure that each and every person here will be preparing for other exams also, like CET, or some of have prepared for CAT. So trust me, guys, the resources are same. You don't have to take on to some special books for maths for CMAT. The books will remain same. Just you have to note that, just what you can say, you can encircle all the tricky questions.
So generally, if you are preparing for CET, let's say, so you will be quite good at your concepts. And what I would say that just go through the same resources and try to circle all the tricky questions. Tricky questions in the sense that कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि जो जनरल मतलब नहीं क्या जो भी अपन ने बेसिक कॉन्सेप्ट्स कर कर रखे हैं यू विल बी एबल टू सॉल्व इट बट सम क्वेश्चंस रिक्वायर सम डिफरेंट अप्रोच आई विल से दैट सो जस्ट सी दोस क्वेश्चंस एंड इफ यू आर गुड विद योर व्हाट वी कैन से बेसिक्स देन आउट ऑफ 80 यू विल बी एबल टू स्कोर अबव 60-65 बट दैट वोंट बी सफिशियंट इन ऑल द थ्री सेक्शंस लाइक maths, English and logical reasoning. So you have to target around 75 marks on an average. So it will boil down to, I would say 80-240, 225 marks. So try to target 225 marks in these three sections. And so for maths, this is the strategy. Like you have to go through all the chapters and try, don't leave each and every, means I would say that डोंट लीव एनी ऑफ द चैप्टर बिकॉज क्या होता है अगर बाय चांस प्रोबेबिलिटी से एक हद क्वेश्चन आ गया एंड यू आर नॉट एबल टू डू इट देन यू विल बी मिसिंग दैट 80-on-80 के चांसेस सो ट्राई डोंट लीव इट एनी चैप्टर कम से कम बेसिक तो भी कर लो यार ठीक है सो उसके बाद मैं जाऊंगा लॉजिकल रीजनिंग पे फॉर लॉजिकल रीजनिंग ऑल्सो आई वुड स्टार्ट विथ पजल्स पार्ट सी यार पजल्स इज नॉट दैट टफ मतलब अगर आपने सिर्फ बेसिक्स भी कर रखे हैं ना पजल्स के एंड टाइम इज नॉट एन इशू इन सीमेट ना सो अगर बेसिक्स भी पढ़ ली एंड यू आर एबल टू जस्ट सॉल्व द क्वेश्चन देन दैट इज मोर देन सफिशिएंट योर पजल्स पार्ट आर ओवर एंड क्या करना पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर पहले रेफर करो सब कुछ स्टार्ट करने से पहले ठीक है तो प्रीवियस ईयर के जितने भी पजल्स हैं उनको अच्छे से सॉल्व करो और ट्राई करो कि जमने चाहिए क्या और एक भी गलत नहीं होना चाहिए गलती से भी सो आई वॉज वन ऑफ द स्टूडेंट हु हैड स्कोर 100% इन लॉजिकल रीजनिंग और इसका मेन बैकग्राउंड क्या था कि मैंने क्रिटिकल रीजनिंग पर बहुत अच्छे से फोकस किया था सो इन जनरली आई यूज टू गेट एन एक्यूरेसी ऑफ 85-90% इन द मॉक्स और लेट्स से व्हेनेवर आई एम प्रैक्टिसिंग इट और ये कुछ पहले से नहीं आया था मैंने भी प्रैक्टिस कर ही वहां तक के पहुंचा ठीक है तो आई स्टार्टेड विद जीरो फिर उसके बाद कुछ कंसेप्ट बिल्ड किए कौन सी स्ट्रेटजीज होती है व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस दैट आर देयर और उनकी प्रिपरेशन कर ही मतलब क्रिटिकल रीजनिंग को अच्छा किया सो ट्राई टू कवर ऑल द कंसेप्ट्स ऑफ क्रिटिकल रीजनिंग एंड फिर जो जनरल पार्ट रहता है लॉजिकल रीजनिंग का दैट इज क्वाइट सिंपल इन नेचर मतलब एक बार प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे सो यू विल बी एबल टू फाइंड लाइक डायरेक्शन सेंस इनइक्वालिटीज क्वेश्चन सो जस्ट गो थ्रू द बेसिक्स एंड यू विल बी सॉर्टेड फॉर दैट सेक्शन ठीक है एंड मूविंग टूवर्ड्स इंग्लिश इफ यू आर रीडिंग कंटिन्यूअसली लाइक इफ यू आर रीडिंग एनी ऑफ द न्यूज पेपर या फिर रीडिंग पर थोड़ी सी भी अच्छी होल्ड है उसके अलावा कुछ कुछ रूल्स पढ़कर रखे हैं या फिर यू हैव रेफर्ड ऑलमोस्ट लाइक टॉप 50 टॉप 100 रूल्स जस्ट टाइप इट ऑन यूट्यूब यू विल बी एबल टू फाइंड सम गुड वीडियोस ठीक है एनी ऑफ द अड्डा की हो गया या फिर कोई भी चैनल की जस्ट देख लेना टॉप 50 टॉप 100 रूल्स देख लिए तो यू विल बी सॉर्टेड फॉर ऑल काइंड ऑफ रूल्स सो जो प्रोनाउंस रहते हैं नाउंस एडवर्ब्स एडजेक्टिव्स उनको देख लेना एक बार क्योंकि एक बेसिक सेंस होना मतलब बेसिक आइडिया होनी चाहिए कि व्हाट आर द रूल्स क्योंकि जो कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते हैं इन दैट दोज रूल्स आर रिक्वायर्ड सो देखना कि रिलेटिव प्रोनाउंस में कौन से रूल्स होते हैं कि कुछ कुछ चीजें नियरेस्ट सब्जेक्ट को एग्री करती है तो ऐसी चीजें देखना ठीक है सो ब्लैक एंड व्हाइट टाई बोलते हैं हम अगर एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा तो मैं सो ब्लैक एंड व्हाइट टाई और उसके अलावा अगर दो मैं अलग अलग चीजों को रेफर कर रहा हूँ तो उसमें प्लूरल वर्ब यूज होता है तो ऐसे कुछ कुछ निटिग्रिटीज रहती है उनको अच्छे से देख लेना ठीक है नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप वो एक शॉर्ट में कवर कर दूंगा फिर जीके को लास्ट के 5 मिनट दूंगा ठीक है सो इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप में एक NPTEL के लेक्चर्स है ऑलमोस्ट 40 वीडियोज है उसमें 30 मिनट्स के सो दैट बॉइल्स डाउन टू 20 आवर्स आई वुड से दैट सो 20 आवर्स के वो लेक्चर्स देख लिए तो आई थिंक The most of the part will be covered from there और कुछ notes रहेंगे या फिर कहीं से भी आपको मिल गए तो that will be more than sufficient for you to cover innovation and entrepreneurship and trust me guys if you know some basics of businesses or anything that are like product mix हो गया या फिर marketing में जो जो basic terms रहते हैं finance में basic terms रहते हैं वो मालूम रहते हो you will be able to sail through that section And try to target at least 70-75 marks in that section also because people will be there who will be covering each and every portion of the, what we can say, material. So try to be in the race at least. Okay?
अभी जो मेन सेक्शन है हमारा वो है जीके का. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आई वुड से दैट दोनों पोर्शन को अच्छे से करना. दोनों पोर्शन कौन से, फर्स्ट इज स्टैटिक एंड सेकंड इज करंट अफेयर्स ओरिएंटेड. क्या हुआ था 2019 के पेपर में स्टैटिक और करंट अफेयर्स ऑलमोस्ट सिमिलर था, बट इन 2020 पेपर व्हाट हैपेंड दैट ऑलमोस्ट 22 टू 23 क्वेश्चंस वर फ्रॉम करंट अफेयर्स. सो इफ यू डोंट वांट टू टेक रिस्क ऑफ गेटिंग इनटू जीबी देन आई वुड से दैट कम से कम दोनों को अच्छे से बैलेंस कर लो प्रिपरेशन को. पहले स्टार्ट करना करंट अफेयर्स से, देन यू कैन मूव डाउन टू स्टैटिक पार्ट. या तो दैट अप्रोच वुड बी क्वाइट बेटर इन नेचर. सो जनरली 6 months to 12 months के करंट अफेयर्स कवर करने चाहिए. स्टार्ट विथ 6 months करंट अफेयर और जैसे जैसे टाइम आपके पास बचेगा वैसे वैसे यू कैन एक्सटेंड द नंबर ऑफ मंथ्स ऑफ करंट अफेयर्स. ठीक है. सो करंट अफेयर्स कहाँ से करना है, इधर यू कैन टेक अ बुकलेट. पर बुकलेट शायद मेरे हिसाब से हेवी हो जाएंगी क्योंकि हर एक बुकलेट 200 pages के around रहती है. So that will be quite vast in nature. So what you can do is refer to Adda's channel. In that, I think so, Ashish Gautam sir has covered the current affairs properly. So 75 questions रहते हैं generally एक month के. तो नहीं, sorry, 75 questions per week. So that boils down to 300 questions. तो उन questions को अगर देख लिया तो you will be having quite a good idea. Of current affairs. So current affairs आपके यहाँ से cover हो गए. Now moving down to the static part. Static part में either you can refer to Pearson as Fahad said, or you what you can do is I referred to Lucent GK. So मैंने उस book को शायद एक बार ऐसे ही पलटा कर देखा था. मैंने खरीद कर रखी थी पहले, but I never read it because काफी heavy हो जाती है ना यार. 300 pages की book कौन ही पढ़ेगा. तो क्या किया मैंने, जस्ट ऊपर ऊपर से स्किम किया था वो बुक के. सो इफ दैट इफ द बुक इज ऑफ 300 पेजेस एंड इफ यू स्टार्ट स्किमिंग थ्रू द पार्ट यू विल बी एबल टू फाइंड दैट यार 50 से 100 पेजेस ही है वो एक्चुअल में. सो ट्राई टू कवर ओनली द इम्पॉर्टेंट पार्ट. लाइक अगर हिस्ट्री में जा रहे हो आप तो एंशियंट हिस्ट्री में सपोज बैटल ऑफ बक्सर हो गया, या फिर मूविंग ऑन टू मॉडर्न हिस्ट्री जो भी मॉडर्न इंडिया के मॉडर्न हिस्ट्री के जो जो मेन पार्ट थे वो कवर कर लिए. लाइक 1935 की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट हो गई, उसके बाद मूविंग डाउन टू पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस कवर कर लिया, या फिर जो इक्वेलिटी फ्रेटर्निटी से रिलेटेड या फिर प्रीएम्बल को देख लिया. नाउ मूविंग डाउन टू साइंस पार्ट. साइंस पार्ट में जो रिसेंट कवरेज चल रही है उन पर तो ध्यान देना ही है, बट ट्राई टू कवर सम बेसिक पार्ट ऑल्सो लाइक किडनी के कौन से मतलब किडनी लिवर हार्ट के बारे में जो बेसिक फंक्शंस तो मालूम रहते हैं जनरली, बट उनके कुछ कंपोनेंट्स जान लिए या फिर कुछ कंप्यूटर का थोड़ा सा नॉलेज ले लिया. सो व्हाट इट विल हेल्प यू इज टू एक्सपांड योर एरिया. मतलब आपको कौन सी नॉलेज है उसके अलग अलग चीजें आपको मालूम पड़ जाएंगी. सो दैट विल बी क्वाइट गुड इन नेचर. सो लूसेंट को ऐसे ऊपर ऊपर से स्किम करो एंड ट्रस्ट में इतना ही कर लिया ना तो सफिशियंट है. और आपको अगर रिसोर्सेज बढ़ाने हैं तो यू कैन डू इट, बट ट्राई टू कीप द रिसोर्सेज लिमिटेड. नहीं तो क्या होगा, यू वोंट बी एबल टू कवर एनी ऑफ द रिसोर्सेज प्रॉपरली. सो पहले आपने करंट अफेयर्स का वो अड्डा से देख लिया तो दैट विल बी मोर देन सफिशियंट. वो रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, वो देख लेना. और फिर व्हाट आई वुड से दैट स्टैटिक पार्ट में एक तो लूसेंट को कवर कर लो जैसे मैंने बताया, या फिर यू कैन मूव विद पियर्सन ऑल्सो एज फहद सेड. ठीक है. सो ये होंगी पूरी की पूरी स्ट्रेटेजी और ट्राई टू बैलेंस आउट सीमेट एंड सीईटी. ठीक है. सो अभी फिलहाल जैसी डेट्स आएंगी तो सीमेट पर थोड़ा ज्यादा फोकस करना है जीके पार्ट पर. बाकी का तो सेम ही है यार, सीमेट सीईटी इतना कुछ डिफरेंट नहीं है. ठीक है. सो या जिगर वी कैन मूव विद द क्वेश्चंस. लाइक गाइस थैंक यू सो मच. Honestly, I'm actually out of words. Like, मुझे भी नहीं पता रहा इतना ज़्यादा होता है यार. So Fahad, I also forgot to say this that Fahad was also teaching for CMAT and Shivam still does teach. So he has a YouTube channel also. Buzi Chanakya नाम से जाता है और Shivam निखारे. हाँ, Shivam निखारे कर दिया. So you can for sure follow his channel. He has also put in a full video, 12-13 minute ka pura video on CMAT 22 ka strategy. So Harley said that you guys actually go and see that video. Like purely usne naya portion jo bhi aaya hai wo sab usne usme bataya hai. And obviously Siddhant, I hope is open to answering questions on LinkedIn sometimes. Absolutely, why not? So yeah, nahi, but honestly Siddhant has, mujhe pata hai mere bahut sare students ne Siddhant ko contact kiya hai. He has really helped out all of them. So right now I'll just ask all of you कि जो भी तुम्हें questions हैं just ask them. उन्होंने इतना सारा information दिया है. Much of everything that needs to be covered has been covered. अगर कुछ और questions हैं तो पूछ लो. Sure.
गाइस डन। अच्छा केशव, हाँ केशव पूछो। Regarding the mock providers for CMAT and CET, that guys took, or would you recommend? See, for the CMAT mock, I think not the CMAT, for any non-CAT, you can say mock, I have always referred to the test funda. Agar test funda, obviously wo thoda sa hai, matlab, non-CAT, jaise IFT, non-CAT, not XLRI, I'm not talking about XLRI, there's that one, but NMAT ho gaya, CMAT ho gaya, and CET to some extent, to maine usko refer kiya tha. So वो उसका जीके पोर्शन मुझे बहुत सही लगा था, क्योंकि मैं टिस का भी मैंने भी प्रिपरेशन किया था। I even took the TIS exam because I wanted to know कि मैं जीके मेरा कैसा रहता है, क्योंकि उसमें भी ऑलमोस्ट सेम चीज ही होती है। तो मैं उसी के सॉल्व करता था मॉक्स। तो सीमैट के लिए मैं जैसे बोला, सीमैट आई वुड सजेस्ट सीईटी पे ज्यादा फोकस करो। सीमैट में ऐसा कोई मॉक देने की ऐसी जरूरत नहीं है, आई डोंट थिंक सो। उसमें बस जीके का तुम काम ढंग से करो, ठीक है। मॉक की वहां जरूरत पड़ती है when the time is a problem, जैसे होता है ना कि जैसे सीईटी में बहुत प्रॉब्लम होता है, इवन एनमेट में प्रॉब्लम होता है, तो वहां पे हार्ड कोर स्ट्रेटेजी लगती है कि कौन सा पहले करना है, कौन सा लीव करना है। सीमैट में ऐसा नहीं होगा। तो सीमैट का आई वुड सजेस्ट कि पैसे वेस्ट मत करो फालतू के मॉक्स लेके सीमैट में। बट अगेन, अगर तुम्हें करना भी है, टेस्ट फंडा का आई गेस फर्स्ट मॉक हमारे टाइम में तो फ्री होता था, तो उसको एक बार देख लो कि है कैसा है टेस्ट फंडा का मॉक। बट आई वुड नॉट रिकमेंड कि इसके लिए मॉक के लिए अलग से कई पैसे वैसे दो। सीईटी कर लो अच्छे से और जीके अलग से कर लो, वो हो जाएगा, दैट वुड सफाइस इन माय ओपिनियन। एंड ऑब्वियसली जिस हिसाब से ये लोग बोल रहे हैं, जीके मॉक देके सुधरने वाला नहीं है, जैसे सीईटी का पोर्शन सुधरता है वैसे। तो या आई गेस दिस इज अ वेरी गुड सजेशन। सिद्धांत, तेरे मॉक्स का क्या थिंग था? यार मैंने मॉक्स नहीं दिए थे CMAT के लिए, because हाँ, क्योंकि as I said I was never preparing for CMAT, so I was already prepared for the other, as Fahad already said, I was already prepared for the other three sections, because when you prepare for these management aptitude tests, you are eventually preparing for CAT, ZAT, then CET. I'm sure Maharashtra guys are preparing for CET, so वो एक दिमाग में रहता है, so plus you've taken multiple tests and eventually वो बन जाता है, वो फ्लो बन जाता है। तो फॉर सीमैट इट्स ओनली अबाउट जीके, तो उसके लिए मॉक्स वगैरह की कोई रिक्वायरमेंट एज सच नहीं है। बट हाँ, अगर किसी को मॉक्स देना है, देयर वाज अ पर्सन हु अप्रोच्ड मी एंड ही मतलब ही हैज बीन टेकिंग द सीमैट फॉर 3-4 इयर्स नाउ, बट उसका आई थिंक मुझे एक चीज बहुत अच्छा लगा, ही सेड रादर देन सीमैट का मॉक देना, गिव ये SSC का मॉक, क्योंकि वहां पे जो जीके होती है ना, जो SSC वगैरह में जो जीके होती है, वो काफी हद तक जो है सीमैट में कुछ क्वेश्चंस वगैरह जो है रिपीट हो जाते हैं। आई एम नॉट वेरी श्योर, क्योंकि मैंने नहीं दिया है, आई डोंट नो कि वो कितना ट्रू है, बट जो मुझे बोला गया तो, और उसको उस चीज में फायदा हुआ बिकॉज उसने जीके में काफी अच्छा स्कोर करा, सो आई एम जस्ट टेलिंग यू दैट। बट मेरी तरफ से वो बैक टेस्टिंग नहीं हुई है उस चीज की। सो एनी अदर क्वेश्चंस गाइस? यस दीपेन, प्लीज आस्क। So my question is, let's say in some question we are down to two options, like we short know that the answer is from the other two, so what should we do? Like, should we take the risk and mark it, or should we never take the risk and move on? Like, what's your take on it? Okay, Siddharth, will you go ahead or I start? Good. Okay, so let's suppose, I'm assuming you're talking about CMAT. So over here, the problem is ki agar wo jo three main section hote hain, jo har jagah common hote hain, in that case, in those section, it is advisable to not take risk, kyunki wahan aapko pata rehta hai to a very large extent ki answer kya hone wala hai. But jo GK ka jo portion hai na, it's highly probable that in none of the questions you will be 100% probable ki yahi answer hoga. बिकॉज रिटेंशन का प्रॉब्लम बहुत आने वाला है वहां पे, ठीक है। नो मैटर हाउ मच यू प्रिपेयर, वो आएगा ही आएगा कि दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन में एक रहेगा। सो वहां पे टू सम एक्सटेंट गेस मारना बनता है। इवन मैंने भी गेस किया था, मैं वो करता हूँ, मतलब एग्री करता हूँ, मैंने गेस किए थे उसमें और मेरे कुछ गलत भी हुए थे, क्योंकि वो थी मतलब ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं था, बारिंग वन और टू क्वेश्चन, जो एक रोहित शर्मा का क्वेश्चन आया था, इजी, सबसे इजी था, वो तो सभी जानते थे। उसके अलावा तो मतलब एक भी ऐसा था कि नहीं कि हाँ भाई यही होने वाला है, ठीक है।
तो वहां पे गुंजाइश रहती है, ठीक है आप तुम गेस कर सकते हो, बट जो बाकी थ्री सेक्शन में है ना उसमें तो आई डोंट रिकमेंड कि गेस मारो, जीके में चलता है बाकी सब में नहीं, ठीक है। तो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आई वुड सजेस्ट कि मार्क करो ही मत। एंड टू बी एक्सट्रीमली ऑनेस्ट, अगर तुमने ढंग से प्रेप किया होगा ना इन इंग्लिश, जैसे उस टाइम में 25 क्वेश्चन थे, ऐसे मेरे को बस 2 क्वेश्चन मिले थे जहां बहुत ही क्लोज ऑप्शन लग रहे थे मुझे, और हर सेक्शन में 2 या 3 ही होंगे, ऐसे बहुत ज्यादा नहीं होगा। सो मेक श्योर दैट इट डज नॉट गो बियॉन्ड 2 या 3 क्वेश्चन, क्योंकि फिर मामला फंस सकता है, ठीक है। अच्छे से प्रेप करो और फालतू का गेस वर्क मत करना उन 3 सेक्शन में, जीके में चलता है, जीके में बहुत हद तक चलता है। थैंक यू सो मच। सिद्धांत शर्मा, इफ यू वांट टू ऐड समथिंग यू कैन ऐड, अदरवाइज यू कैन मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। तब तक गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन यू गाइस कैन आस्क। सो आई हैव गॉट अ फ्यू क्वेश्चंस ऑन चैट आल्सो, वेट मैं देख लेता हूं। So okay, yes, this is one question that I believe we should answer. Somebody is asking, Lalit is asking that how is JBIMS compared to FMS and IIMs and XLRI? Controversial question. Not at all controversial. I think you know, it depends on the kind of specialization you want to choose. I think placements statistics latest तुम लोगों ने देखी ली है, JBIMS का भी देखा होगा, FMS का भी देखा होगा, XLRI वगैरह का भी देखा होगा। मोर और लेस यू नो वो सिमिलर ही रहता है। सो इफ JBIMS इज 27.5 एंड FMS इज सेइंग 30-32 व्हाटएवर इज द नंबर, देन यू नो दैट्स एन एवरेज फिगर। देर इज अ हाई पॉसिबिलिटी कि तुम उसी ब्रैकेट में फॉल करो जो तुम्हें JBIMS में मिलेगा, FMS में मिलेगा, XLRI में मिलेगा। That can be around 27, that can be around 25, 26, whatever it is. हमारे बैच में हमें दिखा कि majority जो है वो इसी उसके around थे, तो वो average आया, ठीक है? Now, FMS is a very good college for marketing. That is what I have heard from my friends. और वहाँ पे एक चीज अच्छी है FMS की, that तुम dual specialization sort of कर सकते हो। So basically हमारे कॉलेज में ये है that you can either major in finance or marketing or operations or HR or systems. FMS में क्या रहता है, you can choose two. तुम marketing major कर सकते हो and minor में you can select operations or finance, ठीक है? तो वहाँ पे वो एक अच्छी चीज मुझे लगी। Plus मैं जैसे दिल्ली का हूँ, so मेरे को JBIMS के बारे में पहले मैंने सोचा था कि मुझे MBA करनी है, तब मुझे JBIMS के बारे में इतना नहीं पता था ऑनेस्टली। मुझे JBIMS के बाद ड्यूरिंग द प्रिपरेशन पता चला कि अच्छा JBIMS भी क्या चीज है, तो तब तक के लिए आई वॉज मोर इंक्लाइंड टूवर्ड्स IIMs एंड FMS। बट अगर तुम लोग देखो कि एक एक जो कॉस्ट एडवांटेज जो तुम्हें FMS और JBIMS देता है वो शायद तुम्हें IIM नहीं दे पाएगा, और एक ब्रांड इमेज भी जो है वो एट पार है विद द ओल्ड IIMs। सो JBIMS इज अ ग्रेट कॉलेज, स्पेशली फॉर फाइनेंस एस्पिरेंट्स। अगर तुम देखो, अगर एक एक रिच हेरिटेज जो JBIMS ने बिल्ड करी है अपनी, द काइंड ऑफ alumni नेटवर्क दैट वी हैव, यू नो द काइंड ऑफ पीपल दैट आर पासिंग आउट फ्रॉम माय कॉलेज and where they have landed themselves, what position they are holding today. Agar tum log wo sab cheeze dekho, so it's very inspiring. And the same goes for FMS, XLRI and all these colleges as well. But certainly, kisi ka perks hai, kisi ka nahi hai. If, you know, tumhari pocket nahi allow kar rahi hai and you have to go for a loan of 20-25 lakhs, so I don't feel ki XLRI would be the best option for you. Probably there, aap FMS choose karo, ya aap JBIMS choose karo. I have friends, जिन्होंने IIM कलकत्ता भी छोड़ा है फॉर FMS, जस्ट बिकॉज यू नो दैट कॉस्ट एडवांटेज, एंड टुडे दे आर डूइंग वेरी वेल, प्रोबेबली एट पार विद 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 कलकत्ता गाइस। सो बहुत सारे फैक्टर्स हैं यार, बट मोर और लेस टीयर वन कॉलेजेस हैं सारे, एक ही लेवल पे है, डिफरेंट पैरामीटर्स हैं और कुछ नहीं है। XLRI का कैंपस लाइफ है, अच्छा है, JBIMS में नहीं है, ठीक है? सो वो सब चीजें हैं जो आपको कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ेगी। So also one thing that I believe
I won't say that I'm 100% right on this or something like that, but this is one thing that I have I've had discussed with one of the faculty that we have. That how do we compare as compared to an IIM? I asked a faculty this question, and he told me that the one thing that a JBIMS will always beat an IIM at is that most of our faculty is not fixed faculty. Like we have a lot of visiting faculty, and all the faculty that we have are the people. Most of them are from JBIMS. जो लोग ने लाइफ में बहुत कुछ अचीव किया है एंड दे आर स्टिल एट दिस पॉइंट वो लोग अभी तक लाइफ में बहुत ज्यादा अचीव करके बैठे और अब तक कर रहे हैं. सो फॉर एग्जाम्पल इफ यू लुक एट मिस्टर संदीप गोखले, इफ यू लुक एट मिस्टर नितिन गढ़िया, जगदीप कपूर, छाया सहगल, अरुण सहगल, ऑल ऑफ दिस पीपल, उन्होंने लाइफ में इतना कुछ किया एंड दे आर स्टिल वेरी मच इन लाइन विद द रेलेवेंट थिंग्स इन द मार्केट. वेर इज मेनी अदर कॉलेजेस लाइक मोस्ट ऑफ द आईआईएम्स, दे हैव अ लॉट ऑफ ग्रेट फैकल्टी बट दे आर द पीपल हु आर इन द इंडस्ट्री एक्टिव 15-20 ईयर्स अगो. वो लोग 15-20 साल से एकेडमिशियंस है. सो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ प्रोफेशनल एंड एन एकेडमिशियन. एन एकेडमिशियन कैन टीच यू वेरी वेल बट अ प्रोफेशनल विल गिव यू द एक्चुअल फेस ऑफ द इंडस्ट्री. लाइक अ मार्केटिंग प्रोफेसर फ्रॉम एन आईआईएम विल टीच यू व्हाट अ फिलिप कॉटलर टीचेस. Whereas we have teachers who literally sometimes at some point say that they believe Philip Kotler is absolutely wrong. अब जिसको पूरी दुनिया बोलती है कि वो भगवान है, हमारे टीचर्स उसको कभी कभी गलत बोल देते बिकॉज उनके एक्सपीरियंस में सालों में उन्होंने देखा है कि आजकल ये नहीं चलता. सो ये जो रेलेवेंट चीजें हैं, ये जो इन द मोमेंट चीजें, लाइक फॉर एग्जाम्पल जब हमें संदीप गोखले सर सिखाते हैं इंफ्रास्ट्रक्चरल फाइनेंस सिखाते हैं वो हमें, कॉर्पोरेट फाइनेंस सिखाते हैं हमें, तो तब वो जब सिखाते हैं उनके एग्जाम्पल्स दे आर द वंस जो पिछले साल ये कंपनी ने या फिर उनकी कंपनी ने किसी को टेक ओवर किया, उनकी कंपनी ये कंपनी को टेक ओवर करने की ट्राई कर रही है. What is the reasoning behind that? That present day scenario and how the companies nowadays are getting so much valuation. ये सब discussions जब होता है ना, ये a professional will be able to tell you much better than an academician. So this is the difference that I believe we luck out on. Like we really are pretty lucky to have that. Shiva man, Fahad, please. Yeah, I completely agree with Siddhant and Jigar on the most part. और अगेन अगर टीयर वन टॉप 10 कॉलेज में बात करो तो एक्सेप्ट फॉर द टॉप 10% ऑफ ऑफर्स, बाकी सारे 90% ऑफर्स ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं. रोल सेम ही होंगे. तुम किसी भी कंपनी में चले जाओ वहां तुम्हें आईएम एबीसी के बच्चे मिलेंगे, एफएमएस के भी बच्चे मिलेंगे, तो यू विल बी एट पार विद देम. ठीक है. एंड हाँ, फैकल्टी के बाद जैसे हमने बात करी कि अगर कॉटलर में 4P या 5P होगा एट मैक्स, तो वो तुमको 8P 9P पढ़ा देंगे. यहाँ के जो विजिटिंग फैकल्टी, इंडिया में इतने सारे पीस चलते हैं, बहुत चलेंगे. यहाँ अलग ही डायनेमिक है और फॉरेन बुक्स का अलग ही डायनेमिक होता है मार्केट का, उस हिसाब से पढ़ाते हैं. ठीक है. तो बेस्ट चीज यहाँ ये है. और तुम्हें एक विजिटिंग फैकल्टी तगड़ा नहीं मिलेगा यहाँ, सारे ही हैं, ऑलमोस्ट सारे ही मतलब ये कॉर्पोरेट के हैं. ठीक है. तो इसीलिए बहुत ज्यादा रेलिवेंट भी लगता है. एंड फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव बीन समबडी हु हैज बीन इन द कॉर्पोरेट, यू विल बी एबल टू लॉट मोर, मतलब उनके साथ अलाइंड रहोगे, उनकी थॉट प्रोसेस के साथ अलाइंड रहोगे, क्योंकि तुमने भी जो फेस किया इंडियन मार्केट में, उन्होंने भी फेस किया हुआ इंडियन मार्केट में, तो वो बहुत सिमिलैरिटीज रहती हैं और इजी रहता है उसको समझना एज कम्पेयर टू समबडी फ्रॉम. ओके, आई एम के मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, बट अगेन विजिटिंग फैकल्टी की जो बात होती है वो बुकिश नॉलेज या कॉटलर की जैसे कोई चीज पढ़ाई हुई वो उसमें बात नहीं होती. तो हाँ, ये तुम्हें जेबी में आके मिलेगा. एंड रिगार्डिंग इवन द लोकेशन, जैसे बहुत से लोग बोल रहे थे कि कैंपस लाइफ नहीं रहेगा, बट देन यू हैव लोकेशन. साउथ बॉम्बे में इज द मोस्ट हैपनिंग प्लेस इन बॉम्बे, नॉट जस्ट बॉम्बे, इन द होल ऑफ इंडिया. वहां पे तुम्हारे कॉलेज मिल रहा है, 1 किलोमीटर के रेडियस में तुम्हारा स्टॉक एक्सचेंज है, 1 किलोमीटर रेडियस में तुम्हारे पता नहीं वो हाई कोर्ट हो गया, एंड गॉड नोस कितनी सारी चीजें हैं, हेड ऑफिस है कितने सारे. तो तुम्हें यू विल नेवर फाइंड दैट यू आर डिवाइड ऑफ समथिंग वेरी वेरी बिग. तुम्हें जो कॉर्पोरेट का जो कल्चर है ना, वहाँ पे तुम चलोगे ना, तुम वॉक करोगे ना उस टाइम पे, तुम्हें हर आदमी कॉर्पोरेट का ही लगेगा उस टाइम पे. सो यू विल बी फीलिंग हाँ, हम अपनी वो जगह पे आ गए, कॉर्पोरेट वाली जगह पर. तो वो कैंपस का मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा कि आई एम नो, मुझे कैंपस लाइफ नहीं मिला जैसे मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं बैंगलोर वगैरह में. हाँ, एक बैड लक हमारे साथ था कि यो कोरोना वायरस हो गया, बट अगर कोरोना वायरस नहीं होता तो मुझे नहीं लगता कुछ बहुत बड़ा फर्क आता है. हमारे पास लोकेशन भी बहुत तगड़ा है, ठीक है, और एंड स्टोन थ्रो डिस्टेंस में हम किसी के भी पास ले जाते हैं बात करने के लिए. कोई प्रोजेक्ट मिल जाता है हमको तो हम आराम से रीच आउट कर लेते हैं किसी भी JBIMS अलुमनाई वगैरह को. तो वो सारी चीजें एडवांटेज रहती है बॉम्बे में रहने का. तो ये मेरा टेक है. तो JBIMS इज अ वेरी गुड कॉलेज अनलेस कि तुमको अगर आईएम एबीसी मिल जाए तब तुम देख लेना, बट अपार्ट फ्रॉम दैट मुझे नहीं लगता कि ऐसा JBIMS किसी से भी कम है. तो आई वुड सजेस्ट कि JBIMS में ही आ जाओ, तो बोल रहा हूँ.
Also, guys, one suggestion na, I really want to tell you guys because ये ना बहुत लोग consider नहीं करते. तुम जब loan लेते हो ना, I am Ahmedabad, Bangalore, Calcutta, कोई भी college 25-28 लाख का loan है, तुम लोग वापस 25-28 लाख repay नहीं कर रहे. तो let's be honest, तुम्हारा because compound interest गिन के तुम लोगों over 7 years tax benefit गिन के तुम 7 साल में उसको stretch करोगे. You end up paying. You can go to any of these websites. ये कोई भी जो loan calculator website से जाओ. I have been plenty of times. Of the 25 lakhs का loan, considering a very minuscule 7.5% rate of interest, जो उससे ज़्यादा ही होता है हर जगह पे, पर 7.5 का minuscule ऐसा return वो rate of interest पकड़ो, you will end up paying around 37 lakhs for a 25 lakh का loan. There are colleges with higher higher fees also. And उधर जाके सिर्फ तुम्हारा fees का खर्चा नहीं होता, उधर तुम्हारा lifestyle का खर्चा, तुम वहाँ पे घूमोगे, खाओगे, पियोगे, जो भी तुम्हारा खर्चा होता है, वो गिन के at least 2-3 lakh extra गिन लो. इवन जेबी में जो लोग 6 लाख की फीस समझ के आ रहे हो, तुम लोग 6 लाख नहीं समझो कि तुम्हारा एटलीस्ट 3 लाख तो एक्स्ट्रा खर्चा होने ही वाला है अगर तुम जेबी रहने आ रहे हो. अरे घर के भाड़े पे ही तुम्हारा इतना खर्चा हो जाएगा इफ यू आर स्टेइंग आउटसाइड कैंपस. सो अंडरस्टैंड देयर आर अ लॉट ऑफ एडेड कॉस्ट्स, सो दैट लोन इज अ बिग फैक्टर. ऑल्सो वन एग्जाम्पल ऑफ दिस इंडस्ट्री नॉलेज, सेप्टेम्बर में वी हैड दिस लेक्चर विद मिस्टर बोमन मोराडियन, ऑपरेशंस हमें सिखाते हैं. You should search him out. September में मैंने उनको पूछा था, because we were very confident that sir Ola का तो operations आ रहा है, and he told us, but Ola का delivery नहीं आएगा. In September he had told me up, and I was like, but sir उन्होंने बोला है कि आ जाएगा, मैंने तो book कर लिया और मेरा November में delivery दिखा रहा है. He told me that time in the lecture that जिगर मैं लिख के देता हूँ, April तक उसका delivery नहीं आएगा. I'm still waiting. That is something that he told in September. Now how does that happen? Anybody would have believed what the company is saying or anything that is happening. He is so much in the industry and active that he told me, Jigar, mera wo company ke saath, I know, mere sare contacts hai and wahan pe wahi hone wala hai, April tak khichega. So this relevance is something that makes a lot of difference. Yeah, this was an example. Shivam? Yeah, I have been, matlab, main kaafi naya perspective dunga. Sabse pehle to jo JVIMS mein aane ki khushi rehti, wo to next level par rehti hai. First of all, एंड फिर क्या होता है जनरली मेरे सीनियर्स ने क्या मतलब दे हैव बीन इनटू कॉलेज फॉर ऑलमोस्ट अ ईयर और सो दे आर टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट फेज, मतलब जो आप कॉर्पोरेट में जाओगे या फिर क्या कनेक्शंस रहते हैं. बट एट द इनिशियल स्टेज जब आप सिलेक्ट होने के बाद आप दोस्तों को बताओगे ना, तो देयर विल बी टू रिएक्शंस. पहला, वाव यार यू आर ग्रेट, एंड सेकेंड, ये कौन सा कॉलेज है, मतलब दे वोंट बी नोइंग. सो वो पार्ट को फेस करने के लिए रेडी रहो, बट ट्रस्ट मी एक बार आने के बाद ना मजा आएगा. तो आप में से मोस्ट प्रोबेबली काफी बच्चे होंगे, तो एक जो अंदर आने की खुशी रहती है वो एक्सप्रेस कर भी नहीं सकते, एंड देयर विल बी न्यू इवेंट्स, अलग अलग चीजें होती रहेंगी. तो जस्ट एंजॉय द लाइफ यार, मतलब अच्छे से एंजॉय करो और पढ़ाई चलती रहती है, बराबर है. सो जस्ट अभी तो फिलहाल पेपर पर फोकस कर लो, बट द नेक्स्ट पार्ट इज क्वाइट अमेजिंग. ठीक है, प्रोफेसर्स के साथ इंटरेक्शंस और काफी एनरिचिंग एक्सपीरियंस है. बोमन मोराडियन सर का तो एक्सपीरियंस इज एट द नेक्स्ट लेवल, और जगदीप कपूर सर का भी लेक्चर इतना मजा आता है ना, ट्रस्ट मी आपको पता ही नहीं चलेगा कि टाइम कैसे निकल रहा है. सो ही मेनली टॉक्स अबाउट हिज प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, मतलब ही वॉज द पर्सन बिहाइंड द ब्रांड ऑफ फ्रूटी, सो उनकी मार्केटिंग और वो सब उन्होंने ही देखा था व्हेन ही वॉज वर्किंग विद दैट ब्रांड. ठीक है, सो मजा आएगा, जस्ट अच्छे से प्रिपेयर करो और ट्राई करो. ठीक है, वी विल टेक टू मोर क्वेश्चंस. प्रांजल एंड केशव, गो, लाइक आइदर ऑफ यू कैन गो. यस सर, सो माय क्वेश्चन इज फॉर फहद सर. सो लाइक आई एम इन वोबल, आई एम अटेम्प्टिंग 23 क्वेश्चंस एंड माय एक्यूरेसी इज अराउंड लाइक 20 आर करेक्ट. द मोस्ट प्रॉब्लम आई एम गेटिंग इन सिनोनिम एंटोनिम पार्ट, एंड वन ऑफ माय सीनियर सजेस्टेड नॉर्मन लुईस बुक. I want your suggestion as well. हाँ, नॉर्मल लुईस अगेन बहुत पॉपुलर बुक है, वो मैंने खत्म भी करी हुई है वो. बट डेफिनेटली मैं अगर तुम्हें बोलूँ बहुत ब्लंटली, वो तुम्हारा कवर भी, मतलब वो सब कुछ कवर नहीं कर सकता. ठीक है, उसके बाद भी काफी एंटोनिम सिनोनिम नॉलेज तुम्हारे तुमको होना चाहिए. ठीक है, वो इनफ नहीं है. मैं फॉर दीज थिंग्स मैं क्या करता था, एक ऐप है, मुझे अभी उतना याद नहीं आ रहा, वोकैब 24 करके एक ऐप है, आई डोंट नो इट्स स्टिल देयर इन एंड्रॉइड प्ले स्टोर और नॉट, क्योंकि किसी मैंने कुछ दिन पहले पूछा था तो अब वो पेड हो गया है, मेरे टाइम वो फ्री था. ठीक है, इफ यू आर एबल टू गेट होल्ड ऑफ सच काइंड ऑफ एप्स, आई वुड रिकमेंड उसको इंस्टॉल करो, एंड उसमें आते हैं एंटोनिम सिनोनिम सारे, जो तुम्हारा
वर्बल एबिलिटी वाला जो पोर्शन होता है ना, सब कुछ, बीट सेंटेंसेस, एंटोनिम, सिनोनिम, वर्ड मीनिंग वगैरह जो भी हो गया, उसमें सब कवर होते हैं और हर दिन उसको दो. तो एंटोनिम सिनोनिम का जैसे ना कोई एंड नहीं है, बट ये मान के चलो कि नॉर्मन लुईस कर लिया था, दैट डजंट मीन कि तुम्हारा काम हो गया. एंटोनिम सिनोनिम बहुत बड़ा है, जितना कर सकते हो उतना करो, मैं तो ये बोलूंगा. ठीक है, इसका कोई वो ही नहीं है, इट्स जस्ट लाइक जीके, मतलब आता है या तो नहीं आता है, ऐसे वो बीच वाला पोर्शन ही नहीं है. तो आई वुड सजेस्ट कि ज्यादा से ज्यादा गो थ्रू करो इस तरीके का, मतलब कोई भी वेबसाइट में जहाँ इस तरह के टेस्ट वगैरह होते हैं, और उसका सबका स्क्रीनशॉट ले लिया करो. समझ रहे हो, उसको एक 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 रिपोजिटरी बना के रखो अपने मोबाइल फोन में सबका, और वो गो थ्रू करते रहो, वीक में एक बार गो थ्रू कर लो, बहुत ज्यादा एफर्ट नहीं लगता उसमें. ठीक है, तो हाँ यही है, मतलब ऐसे ही करो, इसका कोई वो नहीं है, मतलब इसको जितना ज्यादा करोगे उतने ज्यादा चांसेस होंगे तुम कर पाओगे. और बहुत इजी इजी, मतलब इजी क्या है, मतलब वो आ ही जाएगा तुमको, मतलब वो वर्ड से समझ में आ जाएगा. नॉर्मल लिविस का एटलीस्ट ये है कि तुम्हारा रूट जो भी होते रूट वर्ड वगैरह, वो तुम्हें गेस वर्क में काम आएगा, क्योंकि तुम्हें लगेगा कि हाँ भाई ये ऐसा रूट वर्ड उसमें देखने को मिल रहा है, बट वो हो जाएगा, मतलब वो साइड बाई साइड कोई ऐप से कर लो या कुछ भी कर लो, वो हो जाएगा. उसका कोई लिमिट ही नहीं है, जितना कर सकते हो करो एंटोनिम सिनोनिम में. थैंक यू सो मच. Also, मेरे ख्याल से मगोश का ऐप इज प्रीटी गुड. मगोश इज समथिंग दैट आई गेस जीमैट के लिए लोग ज्यादा यूज करते हैं, बट उसका ऐप भी बहुत अच्छा है, सो यू कैन ट्राई यूजिंग इट. हां, वो भी यूज कर सकते हो तुम लोग. श्योर श्योर. केशव, प्लीज गो विद योर डाउट. माय क्वेश्चन इज टू शिवम सर. आई वांटेड टू आस्क अबाउट सीईटी. हाउ मेनी मॉक्स डिड यू गिव एंड व्हिच मॉक प्रोवाइडर्स डिड यू टेक योर मॉक्स फ्रॉम? तो सबसे पहली बात यार, आई वॉज फर्स्ट अटेम्प्टर. तो फर्स्ट अटेम्प्टर और जो ज्यादा अटेम्प्ट दे रहे हैं उनमें फर्क क्या रहता है? कंसेप्चुअल क्लैरिटी का. सो व्हाट आई न्यू वाज दैट आई वाज लैकिंग इन सम कॉन्सेप्ट्स. तो मैंने पहले तीन, मतलब शायद मैंने एक आध महीने की प्रिपरेशन करने के बाद एक या दो मॉक देकर देखे थे. सो आई थॉट दैट यार 100 मार्क्स ही आ रहे हैं, तो आई वॉज नॉट गुड एट माई कॉन्सेप्ट. तो मैंने ट्राई किया और अपनी स्पीड और कंसेप्ट को बढ़ाने के लिए. एंड लेटर ऑन व्हाट आई डिड वाज, जैसे ही मुझे लगा कि यार मेरे कंसेप्चुअल क्लैरिटी अच्छी हो गई है, तो मैंने फिर और ज्यादा मॉक देना शुरू किया. तो एक रफ आइडिया दूंगा फर्स्ट अटेम्प्टर के लिए, तो अराउंड 15-20 मॉक्स आर सफिशिएंट. बट दो मॉक के बीच में क्या करना कि जो जो लैक्यूनाज है, तो मैंने काफी डिटेल में एक्सेल शीट बनाता था, तो ये मतलब यूट्यूब पर आपको मिल जाएंगे कि एनालिसिस कैसे करना है एक्सेल के साथ सीईटी के. तो मैं काफी अच्छे से एनालिसिस करता था और फिर हर एक क्वेश्चन को गो थ्रू करने के बाद देखता था कि कहाँ कहाँ लैक्यूनाज है मेरे, कौन से पार्ट में स्पीड में कमी है, या फिर मतलब शायद उसमें ज्यादा टाइम लग गया क्या. उसके अलावा ऐसा कॉन्सेप्ट था क्या कि जो मुझे मालूम ही नहीं था. मैं स्टार्टिंग में क्या करता था, नंबर सीरीज के क्वेश्चन को ही छोड़ देता था, बिकॉज आई वॉज मतलब क्लिक ही नहीं होते थे वो क्वेश्चन. तो फिर मैंने उन कॉन्सेप्ट को धीरे धीरे इम्प्रूव किया. तो क्या रहता है, मॉक देनी पड़ती है, मॉक के एक मॉक और दूसरे मॉक के बीच में आपने कुछ इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए. ऐसा नहीं, जनरली क्या होता है आप मॉक पर मॉक देते जाते हो एंड यू डोंट इम्प्रूव ऑन इट. ठीक है, तो मॉक देने का मतलब मेन मकसद क्या है कि आपकी गलती कहाँ पर है और फिर वहां पर आप इम्प्रूवमेंट कर रहे हो, एंड लेटर ऑन यू आर टेकिंग अ न्यू मॉक, और फिर न्यू मॉक करने पर न्यू गलती होनी चाहिए. ऐसा नहीं कि सेम ही गलती को रिपीट करते जा रहे हो. ठीक है, सो मेरे हिसाब से मैंने तो 20 मॉक्स के आसपास दी थी, बट मैंने जितने भी मॉक प्रोवाइडर्स है सबके मॉक्स देख कर रखे थे. तो मैं क्या बोलते उसको वर्चुअल मॉक्स नहीं, या फिर जिगर वो कोई तो भी वर्ड है ना ऐसा, कि ऐसे ही मॉक जस्ट देखते हैं हम, मतलब सिर्फ गो थ्रू करते हैं. तो मतलब ऐसा अटेम्प्ट नहीं करता था मैं मॉक्स को, जस्ट क्वेश्चंस गो थ्रू करता था. तो जितने भी प्रोवाइडर्स है सबके क्वेश्चंस को गो थ्रू किया था. एंड आई जनरली रेफर टाइम यार, अगर आप टेस्ट फंडा के देखना चाहते हो तो वो भी अच्छे है, बिकॉज इन आर क्लास प्रथमेश इज देयर, सो ही इज 99.98 परसेंटाइलर. तो उसने टेस्ट फंडा रेफर किया था, मैंने टाइम को रेफर किया था. तो मैंने टाइम के 10 मॉक्स अच्छे से दिए थे एंड बाकी के 10 मॉक अलग अलग जगह से दिए थे. IMS को भी रेफर किया था. तो आप देख लो सब अच्छे है, जस्ट ट्राई टू बी इन टॉप 10 स्टूडेंट्स ऑफ एनी ऑफ द मॉक यू आर गिविंग. ठीक है, hope I have answered your question. Guys, one suggestion na. So I also get this question a lot ki ye maths ke liye ya fir quants ke liye kaun si book aap suggest karoge. One recommendation is koi bhi book le lo na, farak nahi padta. It is not about the books or where you are studying from, it is how you are studying that matters. You can get books from any classes or any RS Agarwal or Arun Sharma ya tumhe jo bhi use karna hai, you can use it. It's the techniques or methods that you use to solve the questions that matters. अगर तुम गलत तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हो ना, सो देयर इज नो यूज. दिस इज द सेम एग्जांपल दैट आई विल रिपीट अगेन. आदमी डूब रहा है और आदमी तैर रहा है, दोनों हाथ पैर मार रहे हैं.
इफ यू आर सही डायरेक्शन में मार रहे हो तो ही फायदा होगा, वरना तुम डूबोगे. सो मेक श्योर दैट यू आर अंडरस्टैंडिंग दैट डिफरेंस. बुक्स कोई भी यूज करो, इट इज फाइन. ओके, आई गेस शिवम पैसिव, हाँ पैसिव मॉक्स बोल रहे थे स्टूडेंट्स. या सो या गाइज, आई गेस दैट्स इट. देयर वाज अ लॉट ऑफ, अच्छा जयंत एक फाइनल क्वेश्चन ले लोगे? एक लास्ट क्वेश्चन. या जयंत प्लीज गो. Yeah, so my question for Siddhant and Fahad, because I already asked this question to Shivam on other platform. So my question is, I heard from few CMAT toppers that in pond section, 5 question out of 25 are tough. So how did you prepare for those question? What's your strategy for that 5 hard question in pond section? Hello? हाँ, ये बात सही है. मैंने ही बोला था, आई गेस 25 क्वेश्चंस रहते हैं, 20 बहुत इजी होते हैं, 5 ऐसे होते हैं जो अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लेवल के होते हैं, फॉर एग्जांपल आईएफटी वगैरह. ठीक है, तो अगेन लाइक आई सेड, अगर सीईटी अच्छे से कर रहे हो, देखो सोलली सीमैट के लिए प्रेप मत करो, सीईटी के लिए करो, एसआईबी जो स्नैप एग्जाम होता है उसके लिए करो, आईएफटी के लिए करो. वो अगर कर लोगे ना तो वो 5 क्वेश्चंस तुम्हारा सॉर्ट है. ठीक है, तो वही है, मतलब उसमें ज्यादा दिमाग मत लगाओ, बट ये कि सोलली सीमैट के लिए प्रेप मत करना, इन एग्जाम के लिए करो, वो आराम से सॉर्ट हो जाएगा तुम्हारा. ठीक है, और उसको लास्ट में अटेम्प्ट करना, आई वुड सजेस्ट पहले इजी कर लेना, उसके बाद उसको लास्ट में अटेम्प्ट करना, और वो हो जाएगा यार. वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं है कि तुमको एकदम ही डिफिकल्ट दे देंगे, वो हो जाएगा आराम से. बट ये जस्ट मेक श्योर कि बाकी एग्जाम्स का भी साथ के साथ प्रिपेयर करना. एंड वन मोर थिंग जो मैंने अभी पहले बोला नहीं, इट्स स्पेशली फॉर द ऑल इंडिया गाइस. ठीक है, तो ठीक है, अगर आप महाराष्ट्र स्टूडेंट हो तो थोड़ा बनता है, कैसे आपका टारगेट कर सकते हो स्कोर की, इतना टारगेट करेंगे स्कोर, एटलीस्ट इतना होना चाहिए मेरे मॉक में, इतना रैंक आ सकता है. बट फॉर द ऑल इंडिया गाइस, आई एम टेलिंग यू ब्लंटली, ऑनेस्टली देयर इज हार्डली एनी डिफरेंस बिटवीन समवन हु इज द फर्स्ट वन टू गेट इनटू जेबीएमएस और द लास्ट वन टू गेट इनटू जेबीएमएस. कोई डिफरेंस नहीं होता. तो ये कभी मान के मत चलो कि इतना में मुझे बस टॉप 18 में आना है, ये तो होना ही नहीं चाहिए. एक ही एटीट्यूड रखो कि टॉप करना है बस, और कोई एटीट्यूड मत रखो. एक दो सवाल इधर उधर होगा ना, तुम AIR 1 से AIR 18 में आ जाओगे, इतना फर्क है बस. तो ये कभी भी इस तरीके का वो मत सब करना कि लास्ट ईयर 320 पे 18th रैंक आ गया था तो मैं 320 के ऊपर ही रहूंगा. नहीं, लास्ट ईयर अगर 360-340 आया हुआ टॉपर का, तो तुम डिसाइड करो उसके ऊपर जाना है. ये ऑल इंडिया वालों के लिए कह रहा हूँ, क्योंकि बहुत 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 कम डिफरेंस होता है और बहुत ही खराब कॉम्पिटिशन होता है. एंड यू नेवर नो कि अभी हो सकता है 18 स्टूडेंट सी मैट से गए हों, किसी दिन मैट एटमा का अच्छे से लोगों ने दे दिया, पता लगा उसके भी कुछ स्टूडेंट्स घुस जाएंगे तुम्हारे टॉप 18 के अंदर, समझ रहे हो? तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि हमेशा ट्राई करो टॉप मारने की सोचना. ऑल इंडिया वालों के लिए तो मैं बहुत ही क्लियरली बोल रहा हूँ ये चीज. राइट, सो आई थिंक वो यही, मतलब आई वुड ऑल्सो से द सेम थिंग दैट इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द अदर एग्जाम्स देन दोज 5 क्वेश्चंस आर नेवर गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम फॉर यू, बिकॉज आई वॉज ऑलरेडी प्रिपेयर्ड फॉर कैट एंड जैट, सो I never found those difficult questions in the exam. मैं वो differentiate कर ही नहीं पाया. I was like बहुत easy and easy. That was my during the exam. So वो difficult वाला part ही नहीं है. But if you are preparing for CMAT only, then you will find this problem. You know, you'll come across those 5 difficult questions. Don't change the thought process. Start preparing for CET. You know, CET is a speed based game, but CET maybe I'm sure you will have level 1, level 2, level 3 difficulty. So level 3 difficulties wale, you know, orally, try and solve them orally. And I think this is something that I have stressed a lot, even during my preparation, while I was preparing for CAT and ZAT and other competitive exams. I used to make sure that I'm solving questions orally first. And if that is not happening in 30-45 seconds, then I am picking up my pen and solving it. So always keep that in mind. Difficult questions bhi itne difficult nahi hote hain ki tum use orally solve na kar pao ya minimal pen ke usage se na solve kar pao. Theek hai? Ek bar you have the structure of how you should be approaching that particular sum, wo ho jayega with minimal scribbling and wo sab calculations and all that. So try and minimize that, and this is something which would help you while giving CET. Because वहां पे तो you have to खचा खच एक के बाद एक you have to solve questions. Am I right, Jigar? Because yes.
मैंने सीईटी नहीं दिया है बट आई हर्ड इट्स बहुत ज्यादा स्पीड गेम रहता है वहां पे. सो बिकॉज पीपल स्टार्ट सॉल्विंग एलआर एंड दे एंड अप वेस्टिंग अ लॉट ऑफ टाइम एंड देन बाय द टाइम दे कम टू क्वांट्स बिकॉज क्वांट मेरा तो इज अ स्ट्रॉन्ग पॉइंट. तो आई एम टॉकिंग टू पीपल जिनका क्वांट स्ट्रॉन्ग है. अब वो लोग अगर वो एलआर कर रहे हैं पहले एंड इफ दे आर वाइलिंग अवे 10-15 मिनट्स ऑन अ क्वेश्चन एंड देन दे आर अप्रोचिंग क्वांट और क्वांट में एक डिफिकल्ट क्वेश्चन आ गया, यू आर डन देयर. गया जेबीआईएमएस, गया शिडनम. ठीक है, तो जैसे फहद ने बोला है, वो ऑल इंडिया वाले जो स्टूडेंट्स है ना, उनके लिए तो वो गैप बहुत ही मिनिस्क्यूल होता है, बट इवन फॉर वो जेबीआईएमएस वर्सेस सिडनम वो गैप बहुत मिनिस्क्यूल होता है. तो ये भी चीज ध्यान रखना, मतलब इफ यू आर, ये तो सोचना ही मत टॉप 18 में आना है भैया सीमैट में. मैट साल में 5 बार होता है, ठीक है, एटमा भी शायद 2 या 3 बार होता है, आई एम नॉट श्योर. सो सीमैट एक ही बार होता है. तो तुम लोग देख लो तुम्हारा कितना कंपटीशन है फॉर दोज 18 सीट्स. तो प्लीज बी प्रिपेयर्ड, लेवल 2 लेवल 3 डिफिकल्टी लेवल करो, वहां जाके योर थॉट प्रोसेस शुड बी इजी, वेरी इजी एंड इजी, नो डिफिकल्ट. ये थॉट प्रोसेस होना चाहिए. सो गाइस, या आई गेस दैट कवर्स ऑलमोस्ट एवरीथिंग अप. आई थिंक इवन आई एम नाउ बेटर प्रिपेयर्ड टू टेक सीमैट इफ आई टेक इट दिस ईयर. But yeah, thank you Fahad, thank you Siddhant, and thank you Shivam so much. You guys can try contacting Fahad and Siddhant on their LinkedIn ID. Shivam ka apna YouTube channel, I highly suggest that you guys follow it. CMAT and baki jo RBI ki bhi exams hai, uske liye Shivam puts out really good content. So you guys can really try following him for that. Good quality videos, you'll really like them. And apart from that, I just suggest, aa jao JB. मिल रहा है तो आ जाओ, ट्राई करो, मिल जाए. ओके, सो थैंक यू सो मच सिद्धांत, फहद एंड शिवम अगेन, एंड आई गेस दैट विल एंड आवर सेशन फॉर टुडे. ओके, ऑल ऑफ यू कैन स्टे बैक, स्टूडेंट्स यू कैन स्टे बैक फॉर सम Q&A विद मी. तुम लोग चाहो तो यू गाइस कैन गो. आधा घंटा में लास्ट का रिकॉर्ड नहीं करता, वो ऐसा बहुत कैंडिड क्वेश्चन आंसरिंग होता है जो ऑन रिकॉर्ड नहीं कर सकता, तो इसलिए चलो. So, bye guys. I hope you guys like the session. Absolutely. Bye-bye. Take care.